नमस्ते, मैं हूं सचिन गोयल और ई कुंजी चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। मैं एक नेचुरोपैथी स्कॉलर हूं। दोस्तों, विटामिन सी से भरपूर नींबू हर तरह की खांसी ठीक करने के लिए एक अचूक दवा है। खांसी के लिए आपको नींबू का रस निकालकर काम में लेना है। एक कटोरी में 2 बड़े चम्मच नींबू का रस ले लीजिए। नींबू के इस रस में आप 1 चम्मच शहद अच्छी तरह मिला लीजिए। नींबू और शहद का ये मिक्सचर खांसी के लिए एक बहुत ही अच्छी घरेलू दवा है। अब मैं आपको बताता हूं कि आपको इसे लेना कैसे है। आपके पास कुल 3 चम्मच दवा बनकर तैयार हुई है। आपको इसमें से नींबू शहद के इस मिक्सचर की 1 चम्मच सुबह खाली पेट लेनी है, फिर 1 चम्मच दोपहर में लेनी है और बाकी बची हुई 1 चम्मच शाम को लेनी है। इस तरह दिन में 3 बार सुबह, दोपहर और शाम के समय आपको ये नींबू शहद लेना है। अगले दिन के लिए फिर से सुबह ताज़ा दवा बनानी है और इसी तरह से 3 बार में एक ही दिन में काम में ले लेनी है। नींबू शहद का ये मिक्सचर खांसी के लिए इतना कारगर होता है कि इसे लेते ही खांसी में आराम आने लगता है। गले के अंदर की सतह पर यह एक लेप की तरह अप्लाई हो जाता है, इसलिए इसे लेने के 1 घंटे बाद तक पानी नहीं पीना है। पानी के अलावा भी इसे लेने के 1 घंटे बाद तक कुछ नहीं खाना पीना है। इससे एक तो इन्फेक्शन तेजी से खत्म होने लगता है और दूसरा, खांसी के कारण कोई भी चीज खाने पीने में होने वाले गले के दर्द में भी तुरंत आराम मिल जाता है। एक दिन में ही खांसी की तेजी ना के बराबर रह जाती है। 2 से 3 दिन में तो खांसी पूरी तरह ठीक भी हो जाती है। खांसी के लिए नींबू शहद का ये प्रयोग छाती में जमे हुए कफ को बाहर निकाल फेंकता है। ये इतना ताकतवर इलाज है कि ये पुरानी से पुरानी खांसी को भी कुछ ही दिनों में ठीक कर देता है। खांसी के कारण सांस की नली में होने वाली सिकुड़न को भी ये तुरंत दूर कर देता है। शहद खांसी पैदा करने वाले बैक्टीरिया को तेजी से खत्म करता है और नींबू बीमारी से लड़ने की ताकत तेजी से बढ़ाता है। नींबू शहद का ये मिक्सचर बाजार में मिलने वाली दवाओं से कहीं ज्यादा बेहतर होता है और कोई नुकसान भी नहीं करता। गर्म चीजें खांसी में बहुत अच्छी रहती है, इसलिए गर्म चीजें लेनी चाहिए, जैसे कि हॉट सूप वगैरह। पूरे दिन आप थोड़ा थोड़ा करके गर्म पानी पी सकते हैं। इससे गला खुलता है, खांसी कम चलती है और गर्म पानी इन्फेक्शन को भी खत्म करके शरीर से बाहर निकाल देता है। दिन में 1 बार गर्म पानी में थोड़ा सा नमक डालकर गरारे यानी गार्गल जरूर करना चाहिए। इससे गले की पूरी तरह सफाई हो जाती है और इन्फेक्शन जल्दी दूर हो जाता है। दोस्तों, ये भी ध्यान रखिए कि जुकाम, बुखार, फ्लू, निमोनिया वगैरह के मरीजों से थोड़ा बच कर रहें, ताकि उनके इन्फेक्शन से आपको खांसी नहीं हो। जहां धूल धुआं वगैरह के कांटेक्ट में आने से चांसेस दिख रहे हो, वहां अपना मुंह और नाक रुमाल से ढक लें। गर्मियों में एकदम से एसी की ठंडी हवा के कांटेक्ट में नहीं आए और सर्दी में एकदम से बाहर की तेज ठंडी हवा में नाक, मुंह और गला ढके बिना ना निकलें और बहुत ठंडी चीजें नहीं खाएं। इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखकर आप खांसी से बचे रह सकते हैं और हेल्दी बने रह सकते हैं। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे या चैनल पर लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल सब्सक्राइब कीजिए। इसके बाद सब्सक्राइब बटन के साथ बेल यानी घंटी के आकार का बटन आएगा, उसे क्लिक करके नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए। इससे हमारा नया वीडियो अपलोड होते ही उसकी जानकारी आपको मिल जाएगी और आप उसे तुरंत देख सकेंगे। इसके अलावा आप भी किसी बीमारी का घरेलू इलाज जानने के लिए हमें इस वीडियो के कमेंट्स में लिख सकते हैं, हम उसे आप तक जरूर लाएंगे। दोस्तों, नीचे डिस्क्रिप्शन में बहुत सारी बीमारियों के सरल घरेलू इलाज देखने के लिए लिंक्स दिए गए हैं, उन्हें क्लिक कीजिए और उनसे लाभ उठाइए। इसके अलावा आप भी किसी बीमारी का घरेलू इलाज जानने के लिए हमें इस वीडियो के कमेंट्स में लिख सकते हैं, हम उसे आप तक जरूर लाएंगे। ऐसे ही यूजफुल और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखते रहने के लिए आज ही हमारे चैनल ई कुंजी को फ्री सब्सक्राइब कीजिए।